तो स्वागत है भाई आपका मेरी एक नई वीडियो में। आई आप सब अच्छे होंगे। तो भाई पिछली वीडियो में मैंने करा था टोचन, तो आज करेंगे ट्रॉली चढ़ाएंगे इस पहाड़ पर और ट्रैक्टर से बेबी। तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो कर दो लाइक, चैनल कर दो सब्सक्राइब और बेल आइकन करना मत भूलना। तो करते हैं स्टार्ट। तो शुरू करते हैं। तो भाई देख सकते हो हमारे ट्रैक्टर में ट्रॉली खींच ली है थोड़ी। अब देखते हैं पहाड़ पर चढ़ा था इतनी। तो भाई देख सकते हो हमारे ट्रैक्टर में ट्रॉली खींच ली है। तो भाई हमारे ट्रैक्टर में यहाँ से भी ट्रॉली खींच ली है खाई में से। तो यहाँ से चढ़ाते हैं। देख सकते हो भाई ट्रक में चढ़ा दी ट्रॉली। अगर हो चुका है पूरा। हमारे ट्रैक्टर में खींच लिए ट्रॉली, देख सकते हो आप, बड़ी मुश्किलों के बाद। तो भाई इस वीडियो को कर रहा हूँ मैं यहीं पे ख़त्म। तो भाई 20 कमेंट से ज़्यादा करने थे, मैं खींचूँगा बिग ट्रॉली। तो ज़्यादा कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।